और दिल्ली के महरौली आर्कियोलॉजिकल पार्क इलाके में बुलडोजर कार्रवाई का मामला। बुलडोजर कार्रवाई को लेकर जारी डीडीए का नोटिस रद्द किया गया। दिल्ली हाईकोर्ट ने डीडीए का नोटिस रद्द किया। चीफ जस्टिस दिल्ली हाईकोर्ट सतीश चंद्र शर्मा और जस्टिस संजीव नरूला की खंडपीठ का यह आदेश है। हाईकोर्ट ने डीडीए को नए सिरे से प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दिया है। तो दिल्ली के महरौली आर्कियोलॉजिकल पार्क इलाके में बुलडोजर कार्रवाई मामले से जुड़ी बड़ी खबर। बुलडोजर कार्रवाई को लेकर डीडीए का जो आदेश था उसे दिल्ली हाईकोर्ट ने रद्द कर दिया। चीफ जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा और जस्टिस संजीव नरूला की खंडपीठ का यह आदेश है। हाईकोर्ट ने डीडीए को नए सिरे से प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दिया है।